एक गांव में एक प्यारी दादी रहती थीं। एक दिन एक बंदर उनके घर से फल चुराने लगा। दादी ने गुस्सा नहीं किया, प्यार से कहा, बेटा, अगर भूख लगी है तो मांग लिया करो। बंदर शर्मिंदा हो गया और बोला, मुझे माफ कर दो दादी। उस दिन से बंदर रोज दादी के लिए फल लाने लगा। सीख: प्यार से कही बात सबसे बड़ा बदलाव लाती है।